हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। तो एक आम सवाल, हिचकियां क्यों आती हैं? वाई डू हिकअप्स हैपन? तो देखिए, तेजी से खाना खाना, तेजी से पानी पीना, या फिर सिगरेट वगैरह पीना, या फिर चबाने के दौरान हिकअप्स होने की संभावना ज्यादा रहती है। वजह क्या है? वजह देखिए, ये सामने आपका फेफड़ा है और ये सामने आपके इंसान का चेहरा। तो जब भी हम खाना खाते हैं तो फूड पाइप के साथ साथ आगे की तरफ विंड पाइप है, ये सामने ना विंड पाइप है। तो जब हम खाना खाते हैं और तेजी से निगलते हैं, उस दौरान एक एयर ब्लॉकेज हो जाता है और वो एयर ब्लॉकेज इस लैरिंग्स के अंदर वोकल कॉर्ड्स के बीच में देखी जाती है। ये डायफ्राम जो है इतना ज्यादा संकुचित होता है जिसके वजह से वो वोकल कॉर्ड्स हैं वो प्रॉपरली ओपन नहीं हो पाती। यही प्रॉपरली ओपन ना होने की वजह से एक हल्की सी श्रिल साउंड आती है जिसे हम हिकअप्स कहते हैं। और वो बातें आपने सुनी होगी ना, वो बातें आपने सुनी होंगी कि कोई याद करता है तब हिचकियां आती हैं, सुंदर कन्या, ये सब नहीं होता बेटा। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब